नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश कुमार सैनी। दोस्तों, प्रैक्टिकल गुरु चैनल में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज आपको बता रहा हूँ दोस्तों, इंजन के अंदर से जो आवाज़ आती है दोस्तों, वो किस कारण से आती है। दोस्तों, हमारे पास हर एक इंसान के पास आजकल गाड़ियाँ हैं, बाइक है। तो बाइक के अंदर जो समस्या आती है दोस्तों, जो आवाज़ आने लग जाती है एक टाइम के बाद, वो किस तरीके से आप उसको सोल्व कर सकते हो। यदि आप गाड़ी मैकेनिक के पास ले जाओगे तो मैकेनिक उसका अन्ना शन्ना पैसा ही बताएगा, इसमें ये समस्या आ रही है, इसमें ये समस्या आ रही है। तो उसका समाधान के लिए दोस्तों मैं आज आपको ये वीडियो बना रहा हूँ कि इंजन में जो नॉइज़ आती है वो किस कारण से आती है। दोस्तों, मैं बजाज कंपनी में था, तो वहाँ पर ये मेरे पास पूरा मैनुअल है, ट्रेनिंग ली है दोस्तों। और फिर मेरे अपने ओन एक्सपीरियंस के अनुसार मैं आपको जानकारी देता हूँ। तो तो इंजन के अंदर बहुत सारी नॉइज़ आती है, जैसे नॉकिंग हुआ, टैपेड नॉइज़ हुआ, पिस्टन स्लिपेज नॉइज़ हुआ, क्लच नॉइज़ हुआ, कैम चेन नॉइज़, क्रैंक शाफ्ट बिगेन नॉइज़, गियर ट्रांसमिशन है। यानी नॉकिंग आ रही है वो किस तरीके से आ रही है, टेपेट के अंदर जो नॉइज़ आ रही है वो किस कारण से आ रही है, पिस्टन जो स्लिपिंग हो रहा है वो किस कारण से हो रहा है, क्लच के अंदर से जो आवाज़ आ रही है वो किस तरीके से आ रही है, कैम चेन के अंदर से आवाज़ आ रही है वो किस तरीके से आती है, कैम शाफ्ट की जो बिग एंड बेयरिंग रहता है उसकी वजह से क्या समस्या आती है, और गियर ट्रांसमिशन नॉइज़ किस तरीके से आती है। तो मैं आपको मेरे पास पूरे पार्ट्स रखे, इंजन के अंदर के जो पार्ट्स रखे उनको मैंने पूरा खोल के बताया, तो इससे आप आसानी से समझ सकते हो दोस्तों। तो सबसे पहले नॉकिंग क्या रहता है दोस्तों। नॉकिंग इज ए कंटिन्यूअस मेटेलिक साउंड, ऐसे पिट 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 ऐसे इस तरीके की जो आवाज़ आती है दोस्तों, वो नॉकिंग आती है। नॉकिंग क्या रहता है दोस्तों, जो केसेस रहते हैं स्पार्क प्लग यदि फॉल्टी हो गया उसकी वजह से आती है, और चेक पेट्रोल अडल्ट्रेशन यदि खराब पेट्रोल हो उसकी वजह से भी आती है। और यदि नॉकिंग का मेन काम रहता है कंप्रेसर प्रेशर यदि हाई हो रहा है उसकी वजह से ही नॉकिंग आती है दोस्तों। कंप्रेसर प्रेशर हाई क्यों होता है? कंप्रेसर प्रेशर पिस्टन क्राउन एंड सिलेंडर हेड, ये सिलेंडर हेड रहता है दोस्तों, ये आपको दिख रहा होगा, ये सिलेंडर हेड रहता है। सिलेंडर हेड के अंदर धीरे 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 डस्ट के पार्टिकल इकट्ठे हो जाते हैं, और ये इकट्ठा जमा हो जाते हैं दोस्तों। उसकी वजह से क्या रहता है, जब एयर फ्यूल का मिक्सचर जलता है ना तो आग जलती है, तो ये स्कोरिंग मार्क रहता है, ये पहले से ही जले हुए रहते हैं दोस्तों। जैसे एयर फ्यूल का मिक्सचर हम कंप्रेस करता है पिस्टन, तो ये पहले से ही जला देता है दोस्तों, स्पार्क प्लग देने से पहले ये जला देता है, तो ये मेटेलिक साउंड आती है दोस्तों। इसने जला दिया, उधर से स्पार्क प्लग ने इसको जलाया मिक्सचर को, उसकी वजह से ये इसके अंदर ब्लास्टिंग होती है दोस्तों, वो नॉकिंग कहलाती है दोस्तों। नॉकिंग क्या रहता है, हाई कंप्रेसर की वजह से आती है दोस्तों। सेकंड रहता है टेपेट नॉइज। टेपेट नॉइज क्या रहती है दोस्तों, एक्सेसिव बाल्ब क्लियरेंस। जो टेपेट रहते हैं दोस्तों, ये रहता है, मैं आपको बताऊँ, ये टेपेट रहता है दोस्तों, ये पास से ये टेपेट के अंदर दोस्तों एक्सेसिव बाल्ब क्लियरेंस हो जाएगा, उसकी वजह से भी इसके अंदर टेपेटी में आवाज़ आती है। लूज टेपेट स्क्रू, ये दिख रहा होगा आपको, ये लूज टेपेट स्क्रू है, यदि ये लूज रहेगा, आप टाइट नहीं किया, उसकी वजह से भी आवाज़ आती है दोस्तों। इसके बाद बर्न आउट रोकर आर्म, ये रोकर आर्म रहते हैं दोस्तों, यदि खराब हो गया, इसके अंदर पहले आ गए, उसकी वजह से भी टेपेट की आवाज़ है। तो टेपेट की आवाज़ हमेशा इसके ऊपर से आती है दोस्तों, सिलेंडर हेड के ऊपर से टेपेट की आवाज़ आती है, उसकी वजह से लूज होता है। उसको प्रॉपर तरीके से इसके अंदर गैप को मेंटेन करना चाहिए, और फीलर गेज की सहायता से हमेशा इसको टाइट करना चाहिए। तो मैंने इसका वीडियो बताया दोस्तों, हाउ टू सेट टेपेट क्लियरेंस। तो अलग अलग बाइक का मैंने टेपेट क्लियरेंस के बारे में बताया, जो मैंने मैनुअल में लिखा है, ठीक है। ये टेपेट के बारे में हो गया। पिस्टन रिंग स्लिपेज, जो पिस्टन रहता है वो स्लिपेज हो रहा है, तो क्या कारण रहता है दोस्तों, एक्सेसिव क्लियरेंस बिटवीन सिलेंडर हेड एंड पिस्टन। जो सिलेंडर हेड रहता है दोस्तों, ये पिस्टन और सिलेंडर ब्लॉक रहता है, उसके अंदर यदि ज़्यादा क्लियरेंस आ गया, पहले आ गया, उसकी वजह से भी ये पहले की वजह से दोस्तों क्या रहता है, इसके अंदर स्लिपेज होता है, पिस्टन स्लिपेज होता है। एक्सेसिव क्लियरेंस बेंट कनेक्टिंग रोड, यदि ये कनेक्टिंग रोड दिख रहा है आपको, ये कनेक्टिंग रोड के यहाँ पर पहले आ गई, और इसके बाद पिस्टन पिन के अंदर यहाँ पर पहले आ गए दोस्तों, जी इधर पहले आ गए पिस्टन पिन के अंदर, उसकी वजह से पिस्टन स्लिपेज नॉइज आती है दोस्तों। ये पिस्टन की स्लिपेज नॉइज रहती है दोस्तों। क्लच नॉइज, क्लच के अंदर से जो नॉइज आती है दोस्तों, ये क्लच रहती है, ये क्लच के अंदर से ये लूज क्लच नट, यदि क्लच नट लूज है दोस्तों, उसकी वजह से भी ये क्लच में से आवाज़ आने लग जाती है। एक्सेसिव गैप बिटवीन क्लच हाउसिंग एंड स्लॉट, ये क्लच हाउसिंग और स्लॉट के बीच में यदि प्ले आ गई, उसके बीच में भी प्ले आ जाती है दोस्तों, उसकी वजह से भी क्लच के अंदर से आवाज़ आने लग जाती है। अब दोस्तों कैम चेन नॉइज़, जो कैम चेन नॉइज़ रहती है दोस्तों, सिलेंडर हेड और बाल्ब के बीच में लगी रहती है, ये चेन की क्या रहता है दोस्तों, यदि ये इसकी जो स्लेंथनेस है वो लंबी हो गई, बढ़ गई, उसकी वजह से भी ये क्या टाइट नहीं हो पाता, तो टाइमिंग चेन की आवाज़ आने लगती है, इसको टाइमिंग चेन भी बोलते हैं दोस्तों। बर्न आउट स्पोकेट, जो इसके अंदर ऊपर जो स्पोकेट लगा रहता है दोस्तों, यदि वो खराब होगा, उसकी वजह से भी आवाज़ आने लग जाती है दोस्तों। इसके बाद स्टिकी प्लेंजर, यदि ये प्लेंजर रहता है दोस्तों, जो टाइमिंग चेन रहती है उसको
इसको होल्ड करके रखता है, दबा के रखता है। यदि स्टिकी होगा, ये प्रॉपर दबा नहीं रहा, उसकी वजह से भी आवाज़ आती, तो इसको हम बदल देते हैं। अब रहता है दोस्तों क्रैंक शाफ्ट बिग एंड नॉइज। जो क्रैंक शाफ्ट रहती है दोस्तों, उसके अंदर से आवाज़ आने लग जाती है। उसको हम इस तरीके से चेक करके देख सकते हैं दोस्तों। ये क्रैंक शाफ्ट का बिग एंड बेरिंग रहता है दोस्तों। इसके अंदर यदि पिले आ गए, एक्सेसिव पिले आ गए, उसकी वजह से ये आवाज़ करने लग जाता है और ये फिर प्रॉपर तरीके से अनबैलेंस हो जाता है। तो इसके बाद क्रैंक शाफ्ट बिग एंड नॉइज आने लग जाती है दोस्तों। गियर ट्रांसमिशन नॉइज, जो गियर रहते हैं दोस्तों, उसके अंदर क्या रहता है, ब्रोकन टीथ ऑफ गियर। तो मैं आपको गियर के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों जो गियर ट्रांसमिशन नॉइज आती है, तो ब्रोकन टीथ ऑफ गियर, गियर के ऊपर जो टीथ लगे रहते हैं दोस्तों, जैसे इस तरीके के जो टीथ लग रहा है दोस्तों, गियर के ऊपर जो टीथ लगे रहते हैं दोस्तों, यदि वो खराब हो गया, उसकी वजह से भी इसके अंदर समस्या आने लग जाती है दोस्तों। एक्सेसिव प्ले बिटवीन गियर एंड शाफ्ट, जो गियर और शाफ्ट के बीच में एक्सेसिव प्ले हो जाती है, उसकी वजह से भी समस्या आने लग जाती है। नो ऑयल इन द इंजन, इंजन के अंदर यदि ऑयल नहीं है तो गियर में से आवाज़ आने लग जाती है दोस्तों। तो दोस्तों आज आपने देखा किस तरीके से नॉइज इंजन के अंदर आती है, बाइक के अंदर आती है, जैसे नॉकिंग की, टैपेड नॉइज, पिस्टन नॉइज, क्लच नॉइज, कैम चेन नॉइज, टाइमिंग चेन नॉइज, क्रैंक शाफ्ट बिग एंड नॉइज, गियर ट्रांसमिशन नॉइज। तो दोस्तों ये नॉइज आपको थोड़ा सा समझना चाहिए दोस्तों, किस तरीके से आप इसका सोल्व निकाल सकते हो या मैकेनिक को आप बता सकते हो। यदि आप मैकेनिक हो दोस्तों, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस डायरेक्शन में आप काम करोगे तो दोस्तों, इस हिसाब से काम करोगे तो ये आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मैं प्रकाश कुमार सैनी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मैं प्रकाश कुमार सैनी, थैंक यू।